तो हाय गाइस, एक और नई वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। तो एक एलजी का 22 इंची एलईडी है, उसमें प्रॉब्लम पहले था, स्टैंड बाई नहीं हो रहा था। तो अभी उसमें स्टैंड बाई जब ठीक कर दिए तो उसके बाद में सबसे पहले तो एक साल पहले करीबन मैंने उसमें नो पिक्चर था, तो वो एक मॉड्यूल लगा के मैंने ठीक किया था। तो अभी क्या हुआ कि एक मतलब स्टैंड बाई का जो प्रॉब्लम था वो वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है, वो आप एक बार देख लीजिएगा। और ये साउंड नो साउंड के लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। तो इसमें क्या है कि वो आईसी मेरे पास में अभी अवेलेबल नहीं है और ये काम थोड़ा जल्दी करके देना पड़ेगा, तो इसीलिए मेरे पास में ऑडियो मॉड्यूल है, तो वो इंस्टॉल करूँगा। वही वही मैं इस वीडियो में दिखाऊंगा कहाँ से क्या कैसे इंस्टॉल करना है। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए, एकदम एंड तक देखिए। उससे क्या है कि आप लोगों को जो भी कनेक्शन होगा वो देखने से कुछ सीखने को जानने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये जो साउंड आईसी है ये वाला, ये साउंड आईसी ख़राब है। इसमें आउटपुट सप्लाई कुछ भी नहीं बन रहा है, 24 वोल्ट इसमें घुस रहा है। तो ये आईसी अभी अवेलेबल नहीं है। इसके जगह पे ये जो मॉड्यूल है, ये मॉड्यूल मैं इंस्टॉल करूँगा, ठीक है। तो यही आप लोगों को दिखाना है मेरे को, कहाँ पे क्या कनेक्शन करना है क्या नहीं है वो ये। तो इसको एक वीडियो तो मैंने बनाया था, आप लोगों को बता ही दिया है, ठीक है। तो अभी क्या है कि इसमें देखिए कनेक्शन कहाँ से कहाँ आएगा नहीं आएगा वो दिखाना है मेरे को। तो इसीलिए तो देखिए दोस्तों, इसमें देखिए आर ग्राउंड और एल लिखा हुआ है। तो इसका मतलब लेफ्ट राइट ऑडियो इनपुट है, ठीक है। तो ऑडियो का जो इनपुट है इस जगह पे देखिए ये आईसी है और ये मेन आईसी से सप्लाई मतलब ऑडियो आ रहा है। तो इस जगह पे मैंने एक ग्राउंड लगा दिया है और लेफ्ट राइट ऑडियो लगा दिया है, ठीक है। तो इसमें देखिए इसमें 8 वोल्ट से 22 वोल्ट यूज कर सकते हैं, इसमें लिखा हुआ है, ठीक है। मैं इसका पिक्चर और बड़े से दे दूंगा मॉड्यूल का। तो ये देखिए, ये स्पीकर का लेफ़्ट राइट कनेक्शन इधर से कर दिया है, ठीक है। ये मॉड्यूल का जो नंबर है ये 15 वाट का साउंड प्रोवाइड करता है। ये देखिए 15 वाट लिखा हुआ, 15 + 15 मतलब 30 वाट हो जाता है लेफ़्ट राइट में। तो इस मॉड्यूल का नंबर है गोल्ड 60E। तो इसको मैंने कनेक्शन कर दिया है, ठीक है। तो आप लोग भी ये कनेक्शन देख लीजिए। ये देखिए मैंने 12 वोल्ट लगाया, तो इसका देख लीजिए इसमें 12 वोल्ट आ रहा है नहीं आ रहा है। तो मैं इसमें मीटर से आप लोगों को टेस्ट करा के दिखा देता हूँ, ठीक है। पहले हम इसको ग्राउंड से लगा दिए। तो ग्राउंड से लगाने के बाद में ये देखिए इसका सप्लाई भी मुझे देना होगा और इसका साउंड भी मुझे दिखाना होगा। तो ये देखिए ये मैंने सप्लाई दे दिया, इसमें लाइट आ गया है, ठीक है। तो इसमें देखते हैं कि इनपुट वोल्टेज मैंने कितना दिया है। ये देखिए 12.6 वोल्ट दिया है, ठीक है। 12.6 दे दिया है। इस बोर्ड में ये लेफ़्ट राइट में देखिए 7.8 वोल्ट करके आ रहा है, ठीक है। तो ये मॉड्यूल अच्छा चलता है, मैंने पहले भी कई लगाए हैं। तो अभी देखते हैं कि इसमें साउंड आ रहा है नहीं आ रहा है। तो वीडियो में आप लोग बने रहिए। ये देखिए मैं साउंड का कनेक्शन, ये वीडियो का तो मैंने कर दिया कनेक्शन। ये देखिए साउंड आ गया है, ठीक है। ये देखिए लेफ़्ट राइट दोनों में आ रहा है, ठीक है। तो साउंड आ रहा है ना प्रॉपरली। तो ये कनेक्शन था। तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू।